जानवर पालने से जो आप उसको खिलाएंगे पिलाएंगे उसका सवाब आपको मिलेगा, इसलिए जानवर पालना चाहिए। लेकिन कौन से जानवर? बिल्ली पालना भी जायज है। हजरत अबू हुरैरा का नाम ही अबू हुरैरा, हिर्रा अरबी में बिल्ली को कहते हैं, हुरैरा बिल्ली के बच्चे को कहते हैं। उनका नाम ही इसलिए पड़ गया था कि वो बिल्लियां पालते थे। बिल्ली पालना भी जायज है। जानवरों में अल्लाह ने कुछ खास बरकत रखी है। जानवर पालने का एक फायदा यह भी होता है कि इससे इंसान में तवाज़ो पैदा होती है, तकब्बुर खत्म होता है। तीसरा फायदा, एक तो माशी लिहाज से फायदा, दूसरा तवाज़ो, तीसरा इंसान को ज़हनी सुकून मिलता है।